यार मैं काफी दिन से सोच रहा था कि कीबोर्ड माउस के रिव्यूज तो बहुत सारे आ गए, तो मैंने सोचा जब कीबोर्ड माउस ले रहे लोग तो माउस पैड की रिक्वायरमेंट भी हो रही है, माउस पैड का तुम्हारे दिमाग में आ रहा होगा। तो जैसे मैंने सोचा ज़ेब्रोनिक्स वाले कह रहे कि सर एक माउस पैड है, आप उसको रिव्यू करोगे। मैंने कहा ओ माय गॉड, आपने दिल की बात छीन ली। तो आज हमारे पास ज़ेब्रोनिक्स वालों की तरफ से ब्लेज एक्सेल RGB माउस पैड। ये एक्सेल साइज वाला है, यानी कि फुल साइज वाला है, जो लंबे वाला माउस पैड होता है। एक इसके अंदर L साइज भी आता है। दोनों के लिंक्स मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और मेरे चैनल पे 2 RGB माउस पैड्स के रिव्यू ऑलरेडी है, एक न्यूबगेमर्स का और एक कॉस्मिक बाइट का। दोनों के लिंक्स आपको आई कार्ड में मिल जाएंगे, वो वीडियो भी आप देख लेना इसके बाद और कंपेयर खुद से कर लेना। वैसे ज्यादा फर्क होता नहीं माउस पैड में। तो फटाफट से अनबॉक्स कर लेते हैं और देखते हैं क्या क्या इसके बॉक्स कंटेंट्स। कुछ फ्रंट से ऐसा बॉक्स है हमारा, और ये कोरियर में हमारा बॉक्स थोड़ा सा मतलब खुला हो गया, इसकी जो यहाँ पे ग्लू होती है वो निकल गई है। तो बॉक्स पे ज्यादा नजर नहीं मारते, इसको फटाफट से खोल लेते हैं। सो गाइस, बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं है, एक हमारा माउस पैड निकलता है इस प्लास्टिक पैकिंग के अंदर। ये हमारी यूजर मैनुअल निकली है और एक USB केबल। यहाँ पे आप ये पढ़ो, देखो क्या लिखा है, हाउ टू कनेक्ट। माउस पैड कैसे कनेक्ट करना है भाई साहब, अब वो हम मैनुअल से सीखेंगे। बहुत ज्यादा नॉलेज दे दी गई है। बाकी पीछे पैकेज कंटेंट्स लिखे हैं, तो इसको रखते हैं साइड में और फटाफट से अपने पैड पे नजर मारते हैं। तो ये आप देख सकते हो, ये एक्सेल साइज का है, जिसका साइज है 800 बाय 300 mm। मैं पर्सनली बताऊं, ये वाला साइज सबसे बेस्ट रहता है अगर आपको अपने टेबल पर रखना है एक माउस पैड। तो इसके ऊपर आपका कीबोर्ड भी आ जाता है, आपका माउस भी आ जाता है और एक टेबल को बहुत प्यारी लुक प्रोवाइड करता है। क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी 2 हैं जिसका रिव्यू ऑलरेडी बना चुका हूं, वो दोनों मेरे टेबल पे रखे, पीछे आप देख सकते हो। और एक अच्छी सी प्यारी सी लुक लगती है और गेम खेलने में तो भाई मजा आ जाता है। तो अगर सिंगल माउस पैड आपको लेना है जिसमें सिर्फ माउस रखते हैं, वो मैं ज्यादा लोगों को सजेस्ट करता नहीं हूं, क्योंकि पहले मैं यूज करता था, तो अगर जल्दी एग्रेसिव गेम प्ले करता ना तो वो खिसक जाता है। और ई स्पोर्ट्स में तो भाई फिर बुद्धि गर्म हो जाती है, फिर कुछ हम तोड़ फोड़ देंगे और फिर नुकसान हो जाएगा, और समझ लो ना मतलब। तो अगर वायर क्वालिटी देखते हैं तो ब्रेडेड वायर है, आप देख सकते हो वायर क्वालिटी काफी ठीक ठाक है इसकी। और जो वायर की लेंथ है वो 1.8 मीटर्स है, तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अगर आप पीसी के साथ यूज करते हो, आपका पीसी नीचे पड़ा है, बगल में पड़ा है, पीछे पड़ा है, ऊपर पड़ा है, मतलब टेबल में कहीं भी पड़ा है, तो आप आराम से कनेक्ट कर सकते हो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इसके अंदर हमारे को माइक्रोवेव टेक्सचर मिलता है, जिससे अगर हम गेमिंग कर रहे हो तो आपको बिल्कुल ऑप्टिमल परफॉर्मेंस मिलेगी। कोई आपका माउस वाउस ऐसा कुछ मिसिंग नहीं मारेगा कि हाँ चल नहीं रहा है कुछ है। और जो इसका टेक्सचर है वो सारे माउस सेंसर सपोर्ट करता है। मतलब वैसे तो कुछ ऐसे बताने वाली बात नहीं है, बट कुछ ऐसे माउस पैड्स भी होते हैं कि किसी के अंदर आपका कोई माउस ना मिसिंग सी मार जाता है, तो जैसे चला रहे होते हैं और एकदम से कर्सर रुक जाता है, फिर चलता है, तो वो सेंसर सपोर्ट नहीं हो रहा होता। बट इसके साथ ऐसा कुछ नहीं है। इवन मेरे पास भी 3-4 माउस है, मैं सारे चेक कर चुका हूं, तभी बता रहा हूं आपको। और जो नीचे का इसका बेस है वो रबर में है, तो अगर आपका जो माउस पैड रखा होता है टेबल पे, तो आप इसको कितना भी जोर से ऐसे हिला लो, ये मूव नहीं होता अपनी जगह से। और वैसे भी फुल साइज है, तो कीबोर्ड भी आ जाएगा, माउस भी आ जाएगा, फुल भारी हो जाएगा, तो वैसे भी खिसकने के चांसेस 0 हो जाते हैं अगर आपके पास बहुत ही स्मूथ टेबल हो। वैसे तो होने नहीं वाला ऐसा, पर चलो। फिर अगर बात करें इसके यूजर इंटरफेस की, तो इसके अंदर आपको सिंगल बटन देखने के लिए मिलता है ऊपर, उसके बगल में ज़ेब्रोनिक्स की ब्रांडिंग है और पीछे थोड़ी बहुत डिटेल्स लिखी है इसके मॉडल की और इनपुट पावर वगैरह लिखी है। इस माउस पैड की जो थिकनेस है वो 4 mm थिकनेस है, और इस लेवल की थिकनेस सबसे ज्यादा सही रहता है। इससे पतला माउस अच्छा नहीं होता और इससे मोटे तो वैसे आते नहीं है, तो 4 mm इज द बेस्ट। तो ये अलादीन की चटाई को आप अपने पीसी से कनेक्ट कर लेते हैं और थोड़े बहुत आपको लाइटिंग के इफेक्ट दिखा देते हैं कि यहाँ कैसा लगता है, और थोड़ी डिम लाइटिंग में दिखाएंगे ताकि आपको अच्छे से कलर्स दिखाई दे। तो इसका जो बटन है यहाँ पे, अगर आप इसको 1 सेकंड के लिए होल्ड करके रखते हो तो आपका माउस पैड ऑन हो जाता है, और 3 सेकंड के लिए होल्ड करके रखते हो तो आपकी RGB टर्न ऑफ हो जाती है। और इसके अंदर 13 कलर मोड्स हैं कि कैसे इफेक्ट्स आपको देखने के लिए मिलते हैं। तो ये तो था इसका पूरा रिव्यू। अब कंक्लूजन की बात कर लेते हैं। मैं तीनों सही ब्रांड्स के यूज कर चुका हूं। न्यूबगेमर्स भी एक अच्छा ब्रांड है, कॉस्मिक बाइट भी अच्छा ब्रांड है, और ऑब्वियसली ज़ेब्रोनिक्स भी एक अच्छा ब्रांड है। और वैसे आपको बहुत सारे माउस पैड्स मिल जाएंगे, मैं लिंक डाल दूंगा, एक सर्च लिंक, तो उसके थ्रू आप देख लेना Amazon पे। तो अगर मैं तीनों को कंपेयर करता हूं तो कुछ ऐसा खास फर्क मुझे नहीं लगा। तीनों की बिल्ड क्वालिटी भी सेम है, एक्सपीरियंस भी सेम मिला, और टेक्सचर भी बिल्कुल सेम है, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। एक मेन डिफरेंस है तीनों में जो मैं बताता हूं आपको, ज़ेब्रोनिक्स और न्यूबगेमर्स वाले का साइज सेम है, थोड़ा सा छोटा है कॉस्मिक बाइट वाले से। कॉस्मिक बाइट वाले का साइज थोड़ा सा बड़ा है इन दोनों से। बाकी ओवरऑल जो RGB लाइट्स है वो भी अच्छी हैं, मतलब नॉर्मल रूम लाइटिंग पे दिख जाती है इनकी लाइट्स, ऐसी भी कोई ज्यादा ब्राइट नहीं है और ऐसी भी कोई डिम नहीं है। और अगर आप गेमिंग अंधेरे में खेलना पसंद करते हो तो भाई उसके लिए तो बेस्ट है, मजा आ जाता है। मतलब अंधेरे में जब आप माउस पैड पे गेमिंग कर रहे होते हो ना, एक रूम में अलग सा ऑरा रहता है। अगर आपके पास गेमिंग कीबोर्ड है, गेमिंग माउस है और एक RGB माउस पैड है, तो फुल लाइट है और फुल पावर जिंदगी भाई साहब, पूरा मजा आ जाता है। तो यार आज की वीडियो के लिए इतना ही था। थम्स अप, अगर पसंद आ गई हो तो सब्सक्राइब कर देना। पहली बार आए हो, आप सब्सक्राइब करोगे, बेल आइकन पे ऑल दबाओगे, हमारे को हिम्मत मिलती है। जब हमारे सब्सक्राइबर्स बढ़ते हैं ना तो एकदम काम करने में और ज्यादा मन लगता है। तो थोड़ा सा आपका सपोर्ट कमेंट करके बताना, कोई सजेशन हो, कोई गलती हो तो उसको हम इंप्रूव करेंगे नेक्स्ट टाइम से। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।